अपन ने घर पर ट्रैक्टर पे ऑक्सिलरी वाल्व की फिटिंग करी है। ये पाइप है सीधा जो पंप में जा रहा यहाँ पर लग गया, और जो ये है ये यहाँ तक एग्जिट हो गया, जो लिफ्ट वाला डिस्ट्रीब्यूटर है उसमें चले गया। और दूसरा एग्जिट अपने ये दे दिया, जो जैक वाली ट्रॉली या कुछ भी उठाने के बाद जो जैक से वापस ऑयल आएगा और यहाँ ड्रेन हो जाएगा अंदर इस बॉडी ब्रेक वाले नट के थ्रू। यहाँ पर अपना लंबा बेंजो लगा के यहीं पर जॉइंट कर दिया। ये फ्रेम भी अपना घर पर तैयार करे भाई। देखो भाई फिटिंग देखो।